सुबह के 5:25। बहुत ही ओ माय गॉड, बहुत ही माय गॉड, वंस अगेन स्ट्राइक। डैम इट। और ये इलाका बहुत ही ओ माय गॉड, बहुत ही बिजली चमक रही है। डैम इट। वातावरण ओ फिर स्ट्राइक, फिर लाइटनिंग हुई। इतनी चमक है कि आंखें बंद हो जा रही हैं। ओ माय गॉड, तारीख है 23 अगस्त 2023। भारी बारिश का ओ लाइटनिंग अब लग रहा है कुछ कम हो गई है, थोड़ी दूर चली गई है। ओह शिट।